हेलो दोस्तों, मैं ऋतुराज सिंह आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने फ़ोन में एप्पल का एप्पल का फ़ोन में जैसे आपको कॉल आता है तो आप ये नहीं समझते हैं कि आपका फ़ोन है सैमसंग का या नोकिया का, तो आप चाहते हैं कि मुझे एप्पल का रिंगटोन चाहिए तो मैं भी थोड़ा दिखा सकूँ शो ऑफ। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप एप्पल का रिंगटोन अपने फ़ोन में सेव कर सकते हैं। पहले आपको प्ले स्टोर खोलना है। प्ले स्टोर पे आपको लिखना है देखिए यहाँ पे 3rd नंबर पे है एप्पल 6x रिंगटोन। इस पे आपको खोल लेना है। देखिए फर्स्ट वाला रिंगटोन फॉर आईफोन 2016, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। फिर मैंने इसे डाउनलोड कर लिया तो मैं अभी इसे ओपन करूँगा। ये देखिए मैंने इसे ओपन किया तो ये ऐसा कुछ आएगा। फिर मैं ये रिंगटोन्स पे दबाऊँगा। फिर देखिए इतना सारा। अब यहाँ पे देखिए मारियम बिया, देखिए ये है एक, ये दूसरा, ये तीसरा और ये रिमिक्स है। और ये देखिए ये आईफोन 7 का। You have a new message. बहुत सारा मुझे ये वाला इस पे सेटिंग पे आपको यहाँ पे सेट एज रिंगटोन, आपको किसी का कॉल आएगा उसका रिंगटोन या नोटिफिकेशन जैसे व्हाट्सएप पे मैसेज आता है तो उसमें लगाना है। तो मैं इसे सेट एज नोटिफिकेशन कर दिया। यहाँ डन लिखा है, मतलब ये हो गया। अब बैक कीजिए। तो यही था मेरा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।